मैं हूँ साजिद और आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ कि सबवे सफर हैक कैसे होता है। उसके लिए आपको एक ऐप जरूर चाहिए, लकी पैचर। ये देख लीजिए पहले मेरा सबवे सफर कैसा है। मैंने इसे ऑलरेडी हैक के रखा हुआ है। सर लोड हो जाने दीजिए। अगर आप मैं भी नया हूँ यूट्यूब पे तो मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए। कम से कम 5 मिनट का तो आप निकाल के सब्सक्राइब कर ही सकते हैं। मेरे तो कम से कम आपका हो जाएगा हैक, और करेंगे तो हो जाएगा। ऐसा कोई बात नहीं करेंगे भी तो होगा। देखिए मेरा बढ़ते जा रहा है कॉइन। तो अब मैं बताऊंगा कि कैसे होता है आपको सबवे सफर हैक। प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे चैनल को, लकी पैचर को। उसके बाद जाइएगा सबवे सफर में, ओपन मेन्यू ऑफ पैचर्स, इस पे फिर तीसरा नंबर पे क्लिक कीजिए, रिबिल्ड द ऐप, और होने दीजिए लोड। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए और कारीगर हो, हैक हो जाए आपका सबवे सफ़र, तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरा चैनल। इस वीडियो में स्किप कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो खुलने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा, तो आप गो टू द फाइल पे क्लिक कीजिएगा, फिर सबवे सफ़र पे अनइंस्टॉल एंड इंस्टॉल एंड आएगा। ओके, अनइंस्टॉल होने दीजिए, इंस्टॉल फिर करिए इसको इंस्टॉल। और इसे बता दे रहा हूँ कि COC जैसा सर्वर वाला गेम कभी हैक नहीं हो सकता लकी पैचर से। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, मैं सच में। और ये ओपन कर दीजिएगा लक सबवे सफर को, यहीं से आ गए। सॉरी दोस्तों, मुझे घर वाले बुला रहे हैं। देखिए इस समय कितना हो रहा है, 9:19। जल्दी देख लीजिए आपको। मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि कैसे लकी पैचर का साइट दे दूंगा, वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं डायरेक्ट। नहीं तो आप किसी भी ब्राउज़र पे जाके 6.4.5 लकी पैचर वर्जन डाउनलोड कर लीजिएगा, उससे हो जाएगा किसी भी ब्राउज़र पे जाके। इससे तो मेरा फेवरेट दूसरी ब्राउज़र है, उसका दे दीजिए। लेकिन सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इतना नहीं, अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपके लिए मैं और ऐसी वीडियो लाऊंगा। जिसमें होम में जाइए, शॉप में, देखिए सब डबल कॉइन में किन सकता हूँ, लकी पैचर आया। और तो यस हो चुका है लकी पैचर, देखिए कुछ भी खरीद सकता हूँ मैं अब। लेकिन सब्सक्राइब करते जाइएगा आप। देखिए अब पूरी वीडियो देख लीजिए कम से कम। हो जा रहा है कुछ भी। देखिए देखते रहिए यहाँ पे, देखते रहिए यहाँ पे। और कॉइन्स भी मैं आराम से हैक कर सकता हूँ, कुछ भी सबवे सफर में कुछ भी हैक कर सकता हूँ मैं, कुछ भी। ये बार बार आएगा तो आप यस पे भी टिक कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे ओके कर दीजिए। अगली वीडियो में लाऊंगा संडे को। प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सारा हो चुका है, अब कुछ भी नहीं रखिए तो बाय दोस्तों। लेकिन सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए ना करिए, लेकिन लाइक जरूर करिए।